ग्रीटिंग्स फ्रॉम हार्ट केयर फाउंडेशन ऑफ इंडिया। प्रेग्नेंट लेडीज कार में बैठे हैं तो सीट बेल्ट जरूर लगाएं। अपने आप को तो बचाएंगी ही, लेकिन बच्चे को भी बचा लेंगी। अमेरिकन जर्नल ऑफ ऑब्स्टेट्रिक्स एंड गायनेकोलॉजी की एक टेक्सास स्टडी पब्लिश हुई, जिसमें यह कहा गया कि कम से कम 50 to 84% fatal fetal injuries can be prevented by regular use of belts. Fetuses are 4 to 5 times more likely to survive if the mother is wearing proper seat belt. यानी कि अगर हम चाहते हैं कि प्रेग्नेंट लेडी के अंदर में उनके बच्चों को सेफ्टी रहे, तो मदर को सेफ्टी बेल्ट पहनाएं, कार बेल्ट पहनाएं। जो बच्चे हैं जो पैदा नहीं हुए, वो 4 से 5 गुना बच सकते हैं इंजरी से अगर मदर ने बेल्ट पहन रखी है। तो ये हक है, ये ड्यूटी है मदर्स की कि वो बेल्ट पहन के ही कार में बैठे, सीट बेल्ट।